बाप रे बाप, ये हथौड़ा तो सभी गाड़ियों का कचूमर बना रहा है। अरे पापा, आपने जो गाड़ी ऑर्डर की है आज वह इसी रास्ते से आ रही है। अरे बेटा पगलू, तू टेंशन मत ले। ये हथौड़ा सिर्फ पुरानी गाड़ियों का स्क्रैप बना रहा है, जिनका टाइम पूरा हो चुका है। अपनी तो नई नवेली दुल्हनिया है। देखो बेटा, यही अपनी गाड़ी है। आओ देखते हैं हथौड़ा हमारी गाड़ी का कचूमर बनता है या नहीं। देखने से पहले बेटा मुझे इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है उसे मैं पास कर दूंगी। और जो लोग अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं उन्हें एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्रों को शेयर करना होगा। मेरे बेटे जाते जाते कमेंट बॉक्स में सरस्वती माँ लिखते जाना। देखा बेटा, हमारी गाड़ी को कुछ नहीं हुआ।